अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ अपना आज का व्लॉग करते हैं शुरू। और आज धूप काफ़ी ज़्यादा है, देख सकते हैं आप। और अभी मैं घर से निकला हूँ तो मुझे जाना अभी बाइक की सर्विस करवानी है और बाइक की ट्यूनिंग करवानी है। तो चलिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे लोग काम करते हैं। बाइक का सीन कुछ ऐसा है। चलिए चलते हैं। सर्विस स्टेशन पे पहुंच चुके हैं और वो रही मेरी बाइक। और आज गर्मी काफ़ी ज़्यादा है कि रमज़ान का महीना चल रहा है और अक्सर रमज़ान का महीने में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, आपको पता ही होगा। और अभी वो कार वॉश कर रहे हैं, बाद में बाइक वॉश करेंगे, तब तक हम इधर बैठते हैं। अच्छा, सौदी जगह है। बाइक वॉश हो चुकी है और अभी ये साफ कर रहा बच्चा। सात सौ। तुम्हें कितने मिलते हैं? तुम्हें कितने मिलते हैं? अच्छा, ये आपका काम है? हमारे अबू का काम है ये?
अच्छा, तो ये मज़दूर लगाए हुए हैं। सही। कितनी दिहाड़ी देते हैं इनको? 700। तो तुमने आज छुट्टी की है स्कूल से? क्यों? बच्चा छुट्टी करके स्कूल से यहाँ पे काम करने आया हुआ है अपने पापा की जगह। बहुत अच्छा बच्चा। बाइक वॉश हो चुकी है, तो अभी चलते हैं बाइक की ट्यूनिंग करवाने। लेट्स मूव। पेट्रोल तो मैंने पहले भी डलवाया था, लेकिन अभी ट्यूनिंग करवानी है बाइक की, इसलिए और डलवाना पड़ेगा। काफ़ी देर बाद ट्यूनिंग करवाने लगा हूँ। मेरी ये बंदा जो बाइक की ट्यूनिंग करेगा, अभी बाइक स्टैंड पर लगा दी है। बाइक का जो काम करवाना था वह मैंने करवा लिया, तो अभी मैं घर को निकला हूँ। धूप काफ़ी ज़्यादा है। वीडियो आपने देखी, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मज़ीद ऐसे ही वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि मेरी मज़ीद आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक मोहम्मद आमिर को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, फैमिली के साथ खुश रहें और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।